टीबी 2-2.5 टीबी है। हाँ। हाँ जी। और फेफड़े डैमेज होता है डॉक्टर। डैमेज। हाँ और ये Oh my God. 2 साल 2.5 साल है जी निका शुरू से सांस ले रहा है। अच्छा जी, इनसे सांस ले। अच्छा, इससे सांस लेते थे आप? हाँ कितनी टाइम बाद आपको इसको लगाना पड़ा, कितनी देर बाद? दिन में जी इतना चल गया थोड़ा बहुत सांस चल जाते। अच्छा, मतलब दिन में कई बार लगाना पड़ता था, जैसे सांस लेगा ये हाँ, लगाना हाँ, पड़ेगा। हाँ। और आज कैसा लग रहा है आपको? आज आप पहली बार आया ना। अच्छा। जब मैं यहाँ बैठा हूँ तो मेरे को तो Praise the Lord, hallelujah! जोरदार ताली बजाएं सभी लोग। जोर से ताली बजाएं यार। आपको ठीक लग रहा है? हाँ। किसने ठीक किया आपको? ये यीशु मसीह। सुनो, मैंने आपके घर में आकर सिखाया तो नहीं था ऐसा? हाँ। किसने ठीक किया? यीशु मसीह। यीशु मसीह सच्चाई है। हाँ। जोर से बोले हालेलुया। क्या कमाल की, अभी फेफड़े लग रहा है, ठीक लग रहे हैं हाँ, आपको? ठीक है। ऐसे करके देखो, देखो पीछे गोली ना मार देना कहीं। ऐसे ठीक लग रहा है अभी? बिल्कुल ठीक है। हाँ। अब प्रभु यीशु मसीह को अभी जिंदगी में मानना नहीं है। आंटी मारना नहीं? नहीं मारना नहीं। ठीक है, very good। छोड़ना नहीं है प्रभु यीशु को। भाई से मिल लो, इधर चर्च में आना, ठीक है? चलो, के नाम में प्रभु दुआ